सो हेलो एंड वेलकम गाइस, स्वागत है आपका एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। तो यार गाइस, अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी तो जाकर देख लो, आई बटन पे लिंक दे दूंगा। तो यार गाइस, आज की इस वीडियो में मैं ये इंट्रो बनाना सिखाने वाला हूँ काइनमास्टर की मदद से, ठीक है। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं।